नमस्ते दोस्तों। तो आज हम बनाने वाले हैं पास्ता। तो सबसे पहले थोड़ा सा घी और थोड़ा सा बटर डालने के बाद मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ किया है। मैंने कटी हुई प्याज और कटे हुए हरी मिर्च को पकाने के बाद मैंने एक छोटी कटोरी टमाटर डाला है उसमें, और स्वाद अनुसार नमक डाला है। थोड़ा सा मैंने दूध यूज़ किया, आप कर सकते हैं अगर चाहो तो। फिर केचप यूज़ किया है मैंने। देन उसके बाद मैंने शेजवान चटनी डाली है इसमें, क्योंकि मुझे तीखा खाना था। और गोल मिर्च पाउडर के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा मैगी मसाला डाला है, और उसके बाद कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, और मैंने थोड़ा सा इसमें ऑर्गेनिक यूज़ किया है। फिर उसमें बॉयल पास्ता मैंने डाला है, और मिक्स करने के बाद ये हमारा पास्ता रेडी हो गया है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि प्लीज़ इसे बनाइएगा और खाइएगा, और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कैसा बना।